दोस्तों, ये लड़का अपने पापा को खाना खवाने के लिए रेस्टोरेंट में आता है। तभी होटल में काम करने वाली आता है और कहती है, एक सेकंड, कौन हो तुम लोग और ये कौन सा जानवर है और कौन हो तुम और निकलो यहाँ से। तभी लड़का कहता है, मैडम तमीज से बात कीजिए और ये कोई जानवर नहीं है, ये मेरे पापा है और हम यहाँ पर खाना खाने आए हैं। तभी लड़की कहती है, तुम दोनों की खाना खाने की औकात नहीं है और आज आते हो यहाँ पर खाना खाने के लिए, निकलो यहाँ से। तभी लड़का कहता है, मैडम मैं नहीं निकलूंगा, मैं अपने पापा को वादा किया था, मैं इस बड़े होटल में खाना खवाऊंगा। तभी लड़की कहती है, तुम यहाँ खाना नहीं खा सकते हो क्योंकि यहाँ पर मेरे कस्टमर है, इसी के शक्ल को देखेंगे तो डर के भाग जाएगा। एक काम करो, तुम दोनों यहाँ से चले जाओ। तभी लड़का कहता है, मैडम हमें खाना खाने दो ना मैडम। तभी उसी समय होटल का मैनेजर आ जाते हैं और कहता है, सर आप लोग यहाँ पर और इस हालत में। तभी लड़की कहती है, आप इन दोनों को सर क्यों बोल रहे हो। तभी मैनेजर कहता है, इस होटल के असली मालिक है ये लोग और आगे इस लड़की के साथ बहुत बुरा होने वाला है और उसे देखने से पहले श्री राम का नाम लेकर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और एक प्यारा सा कमेंट कर देना। तभी होटल के मालिक इस लड़की को काम से निकाल देता है।